व्लॉग एंड आप सभी लोगों का स्वागत है जो मुझे लाइक करते हैं, मेरी वीडियो देखते हैं, व्लॉग चेक करते हैं। क्योंकि अभी तो थोड़े दिन ही हुए मुझे व्लॉगिंग सीखते हुए। सब अच्छे एक्सपीरियंस हो गया, आपको भी मज़ा आएगा, हमें भी। और सभी लोग बताएं कमेंट में क्या चल रहा है आपकी। मेरी ज़िंदगी तो झंड हो रखी है। गाड़ियों पे नो एंट्री का चक्कर बहुत बड़ा होता है यार। पूरा दिन खड़े रहो, रात को नींद आ जाती है, हम लोग परेशान हो जाते हैं। यहाँ हमारी 2 गाड़ियाँ हैं, पहचान के बताना कौन कौन सी है। बाकी अब लोगों को सब पता है। अभी तो 1 मिनट का भी वीडियो नहीं है। चलो अच्छी बात है, जल्दी हो जाएगा। अब मैं आपको बताऊंगा यहाँ तो कुछ लोग होते हैं ऐसे गांड बड़े। जो कुछ लोग होते हैं ना, उनके गांड में डंडा जो रहता है यार सब। आप व्यू चेक करो। चलो दोस्तों, ओके, टाटा बाय बाय। आज फिर छोटा व्लॉग डाल रहा हूँ ताकि कल का एक्सपीरियंस हो जाए और मैं कामयाब हो सकूँ। आप सभी लोग मिलके लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करके बताना क्या चल रहा है आपकी लाइफ में।